राम राम किसान भाइयों, ये आप देख सकते हैं हमारे एसएस गोट फार्म एंड अदर ज्ञान पर हमारी देसी बकरियों को भी दस्त सर्दी खांसी हो गया है और हमारी सभी बकरियों को ही हो गया है। देसी बकरियों को ये आप देख सकते हैं। अभी मैं इनको नाश्ता करा रहा हूँ, उसके बाद जो है दवाई खिलाऊंगा। ये आप देख सकते हैं किस तरह का दस्त कर रहे हैं हमारे बकरे और बकरियां। बिल्कुल पतला दस्त जो कि बहुत ही ज़्यादा हानिकारक होती है। और हमारी सभी बकरियों को दस्त लग गई, सर्दी खांसी। और साथ में ही हम रखते हैं बकरियों को। अगर एक दो बकरियों को होती तो मैं अलग करके रख लेता, बट सारी बकरियों को एक साथ हो गया है। ये देख सकते हैं दोस्तों, मैं अपने चैनल पर अपनी बकरियों की वीडियो लाता रहता हूँ। आप वहाँ वीडियो देख के कंपेयर कर सकते हैं कि हमारी बकरियाँ कितनी सुंदर और चमकीली थी पहले में उन वीडियो में, और अभी आप देख सकते हैं कितना कमजोर, देखिए कितनी कमज़ोर हो गई है हमारी सारी बकरियां दस्त सर्दी खांसी से पीड़ित। दोस्तों, एक साथ हमारे फार्म में बारिश के दिनों में इतनी सारी बीमारियां आ गई कि किसान क्या करे, किसान परेशान है। और ये देख सकते हैं हमारी एक बकरियां को जो है अब एफएमडी की भी बीमारी लग गई है, क्योंकि हमें उसका जल्द से जल्द इलाज कराना होगा दोस्तों, अन्यथा हमारी सारी बकरियों पर जो है फैल जाएंगी। ये देख सकते हैं किस तरह हमारे बाड़े को जो है भर दिया है पूरा गोबर करके। और सारी बकरियों की एक ही साथ में दस्त सर्दी खांसी हो गया दोस्तों। इलाज करने में भी बहुत कठिनाई होंगी और इतनी सारी बकरियों को अलग अलग करके बांधना वो भी मुश्किल काम होगा, क्योंकि हमारे पास अभी 9 बकरियां हैं देसी बकरी। तो 9 बकरियों के लिए 9 रूम उपलब्ध कराना होगा, जो कि अभी हमारे पास उपलब्ध नहीं है। इसीलिए बाड़े में एक साथ ही रखता हूँ और ट्रीट करता हूँ। अभी मैं नाश्ता दे रहा हूँ, नाश्ते के बाद जो है इनका ट्रीट चालू करूँगा, डॉक्टर की दवाई और हमारे घरेलू नुस्खा साथ साथ चलाएंगे, तभी हमारी बकरियां जल्दी ठीक होंगी। दोस्तों, मैंने डॉक्टर ने हमें दवाई दे के गया हुआ है और 3 दिन 4 दिन चलाने का खुराक दिया हुआ है। तो मैं वही दवाई अभी बकरियों को देता हूँ। और कुछ जो है एक दो बकरियां ठीक भी हुई है, बाकी और एक दो नए बकरे को भी बीमारी पकड़ ली है। और ये आप देख सकते हैं हमारे सर्दी खांसी से पीड़ित सारी बकरियां थी ही, अब जो है हमारी देसी बकरियों को नई बीमारी भी लग रही है एफएमडी की, जिसमें मुंह में इनका घाव होना शुरू हो गया है। आइए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देख सकते हैं, यह हमारी बकरी जो है इसको मुंह में घाव आना शुरू हो गया है। और यह जो है लक्षण दोस्तों, यह एफएमडी की लक्षण है। दिखाई, ये देख सकते हैं यह एफएमडी की। इसीलिए मुंह में घाव होने के कारण यह बकरी जो है हमारी चर नहीं रही है, नाश्ता भी नहीं कर रही है। तो दोस्तों, अगर आपकी बकरियों में इस तरह की लक्षण दिखे, सर्दी खांसी दस्त बारिश के दिनों में, तो आप जल्द से जल्द डॉक्टर से संपर्क करें और इलाज कराएं, क्योंकि बारिश में होने वाली बहुत ही खतरनाक बीमारियां होती है। जो भी बीमारी बकरियों को जकड़ती है बारिश के दिनों में, वह जल्दी ठीक नहीं होती है। हमारे बकरों में राजस्थानी बकरे भी मेरे पास है, उनको दोबारा दस्त हो गया है। दस्त समाप्त होने के बाद एफएमडी और दस्त दोबारा आ गया। एफएमडी तो है ही, उसका भी इलाज चल रहा है। दोस्तों, मैं आपको, अगर आप भी चाहते हैं कि दवाई का नाम
आपको भी पता चले तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, फॉलो और शेयर कर लें। मैं किस दवा से बकरों और बकरियों की इलाज करता हूँ, और देखिए मैं किस दवा से इलाज करता हूँ, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दवाई का नाम दूंगा। आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, फॉलो और शेयर कर लें दोस्तों। आप हमें सपोर्ट करें, आपकी सपोर्ट से हमें प्रेरणा मिलती है और ऐसी ही जानकारियाँ वाला वीडियो मैं आपके पास लेते आता हूँ दोस्तों। आपको हमारी वीडियो फेसबुक पर भी मिल जाएंगी, आप फेसबुक पर जाके भी हमें फॉलो और शेयर कर लें। धन्यवाद दोस्तों।